देखिए इनका जो है लेफ़्ट लेग कितना छोटा है, और इनमें जो हमने फॉल्ट फाइंड किया है वो है जो सैक्रम है वो एक तरफ से उठा हुआ है। तो अगर हम सैक्रम को जिस तरफ से उठाया तो उसे पुश किया, देखिए पैर अभी इंस्टेंटली बराबर हो गया, इसका मतलब वही फॉल्ट है। तो हम उसको करेक्ट करेंगे। सर मेरी तरफ घूम जाइए। हाँ हाँ, हाफ टर्न पूरा, हाँ बस। आराम से बॉडी स्ट्रेट रहेगा, इसको बस ऐसे ही यहाँ पकड़ लीजिए सर, यहाँ बीच में रहेगा सर, ठीक है। हाँ इसको पकड़िए थोड़ा जोर से, आराम से, हाँ रिलैक्स, ठीक है। ठीक है सर, आपका आराम से बॉडी को ढीला छोड़िए। बढ़ा सकते हैं? नहीं बढ़ा नहीं, गेट सेट गो। हो गया क्लिक? ठीक, अब चलिए फिर से उल्टा लेटिए। देखते हैं लेग ऑलमोस्ट बैलेंस हो गया है, थोड़ा सा फॉल्ट है अभी इधर, थोड़ा सा अभी भी उठा हुआ लग रहा है। देखेंगे तो दूर से दिखाओ, इस तरफ से बॉडी ऐसे टिल्टेड है, यानी हो सकता है इनका ईलियम भी फॉल्ट में हो। ईलियम को देखते हैं, करेक्ट करने के बाद अब फिर करेक्शन हो, यानी हमें ईलियम भी करेक्ट करना है। ठीक है सर, फिर से घूमिए मेरी तरफ। नीचे वाला पैर सीधा रहेगा, ये वाला पैर इसमें फंसाइए, ऊपर बॉडी को थोड़ा ट्विस्ट करेंगे, बस ऐसे बॉडी स्ट्रेट स्ट्रेट, हाँ गुड। ये हमारा ईलियम है, रिलैक्स हो गया, ठीक है। फिर से हो गया, गुड। फिर से उल्टा लेंगे, अब अगर हम देख लें तो हमारा लेग बैलेंस हो गया है, ठीक है। गुड थिंग डन।